तो देखिए बहुत सी गाड़ी में कभी कभी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। जैसे क्या, गाड़ी ऑन करते हैं आप तो यहाँ तो आपको दिखाएगा बैटरी ऑन है, लेकिन जब आप स्टार्ट करेंगे तो वो सेल्फ नहीं लेगी, कट कट आवाज आएगी। तो आपको क्या करना है कि उसको करने के बाद देखिए, आइए हम बताते हैं आपको बाहर। तो देखिए क्या करना है, पहले बोनट खोलना है और ये बैटरी वायर है। तो कभी कभी ये जब लूज हो जाता है तो सेल्फ नहीं लेती है। इसको आपको टाइट देख लेना, लूज तो नहीं, अगर लूज है तो उसको टाइट कर दीजिएगा, सेल्फ लेने लगेगी।